हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। मैं बचपन से देखते आ रहा हूँ घंटाघर, लेकिन कभी अंदर नहीं गया। आज मैं इसके अंदर जाता हूँ और देखता हूँ कि अंदर से ये कैसा दिखता है। आ चुका हूँ घंटाघर के, और यहाँ पर अभी कोई भी नहीं है, सिर्फ 2 लड़के बैठे हैं यहाँ पर। और देखिए आप घंटाघर, अंदर चलते हैं घंटाघर के, देखते हैं क्या है इसके अंदर। बहुत करीब आ चुका हूँ गाइस। मैंने एक बात और सुनी है, जो अपनी अलीगढ़ की जामा मस्जिद है ना, इसकी ऊपर की नोक और अपनी जामा मस्जिद की एक सीढ़ी एक बराबर ऊंचाई पर बैठती हैं, लेकिन ये बहुत ऊंचा है। माशाअल्लाह, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत। गाइस, घंटाघर का साइड का एंगल मैं कोशिश यही करूँगा आपको सही से दिखा सकूं। गाइस चलो इसके अंदर चलते हैं। चारों तरफ से दरवाजे हैं इसके, अंदर देखते हैं इसके क्या है। अंदर तो ठंडी ठंडी हवा चल रही है, और ये दरवाजे शायद इसके ऊपर जाने के। ये पीछे का नज़ारा।